उनसे कहो कि अब देख लो कौन चंद्रशेखर है। अब उन्हें बाहर नजर नहीं आया तो पार्लियामेंट में चंद्रशेखर नजर आएगा और बाहर भी नजर आएगा। चंद्रशेखर इस प्रदेश का मुखिया भी है और देश का मुखिया भी है। तमाम पार्टियों ने जो हमारे रास्ते रोकने की कोशिश करी, उनके मुंह पे करारा तमाचा लगाया। नगीना की जनता ने चंद्रशेखर को सिकंदर बना दिया है और ये पूरे देश के लिए एक पृष्ठभूमि तैयार कर दी है। अखिलेश यादव जी ने कहा कि चंद्रशेखर को हराना है, यदि चंद्रशेखर को नहीं हराया तो तुम्हें टिकट नहीं मिलेगा, तुम्हें पद पे नहीं रहने दूंगा। अब मायावती ने भी अपना काम छोड़ दिया है, बीएसपी पार्टी समाप्त हो चुकी है। जनता चाह रही है देश में परिवर्तन, और परिवर्तन करने वाला कोई नेता है तो चंद्रशेखर आजाद थे। वो कहते हैं ना कि मैं अकेला ही चलाता जाने बे मंजिल, लोग आते गए कार में जुड़ता गया। हम भी चुप रहे तो बोलेगा कौन? जिसके खून में गर्मी और संविधान बचाने की, वो आ जाए आजाद समाज पार्टी भीम आर्मी में, बाकी पड़े रहो अपने घर में मौन।